Hi, I'm Dr. Preeti Khemka, pediatrician at BN Clinic 19. क्या आपके बच्चे को एलर्जिक राइनाइटिस है? अगर आपके बच्चे को बार-बार छींक आ रही है, नाक बंद हो रहा है, नाक से पानी गिर रहा है, नाक में खुजली हो रही है या आँखों में खुजली हो रही है, आँखें लाल हो रही है, तो ये सब सिम्पटम्स एलर्जिक राइनाइटिस के हो सकते हैं। इसको हम हे फीवर भी बोलते हैं। एलर्जिक राइनाइटिस एक तरह की एलर्जी है जो हवा में मौजूद छोटे-छोटे कणों से होती है, जिसको हम लोग एलर्जन बोलते हैं। ये एलर्जन हमारे घरों में मौजूद डस्ट माइट्स से हो सकते हैं, कॉकरोचेस, मोल्ड्स, पालतू जानवरों के बाल, घास, पेड़-पौधों के पॉलन से हो सकते हैं, सिगरेट के धुएं से हो सकते हैं या गाड़ियों से निकलने वाले धुएं से हो सकते हैं। बाहर जाते समय मास्क पहनें, धुएं और तेज खुशबुओं से दूर रहें। नाक साफ करने के लिए सलाइन नेसल स्प्रे का इस्तेमाल करें। घर को सूखा और हवादार रखें। चादर हर 2 हफ्तों में गर्म पानी से धोएं। घर की सफाई गीले पोछे से करें। जब बाहर पॉलन ज़्यादा हो तो खिड़कियां बंद रखें। एयर कंडीशनर का इस्तेमाल करें। घर में कारपेट्स ना बिछाएं। घर में गद्दे और दरी को धूप में रखें। हम लोग आपको खाने के लिए दवाइयाँ या नेसल स्प्रे देते हैं, जिससे बहती नाक, बंद नाक या नाक में खुजली कम हो जाती है। इसके साथ-साथ आपके जो नाक में इन्फ्लेमेशन हो रहा है, इसको भी कम करती है। इसके साथ-साथ हम ये भी बताते हैं कि एलर्जन से बचाव कैसे करें, जिससे आपके बच्चे को बेहतर महसूस हो।